यह है नवंबर 1406 दो वर्ष हो गए हैं जब से अराकान साम्राज्य को एक ऐसी लड़ाई में घसीटा गया है जो उसने शुरू नहीं की थी जब अवा और पेगुर राज्यों के बीच युद्ध छिड़ा अराकान की आंतरिक राजनीति ने अवा साम्राज्य के युवराज मेनिए क्यावस्वा के नेतृत्व में आक्रमण को आमंत्रित किया इस युद्ध में आराकान की सेना पराजित हो गई और उनकी राजधानी लौंगियत पर कब्जा हो गया था काले के गवर्नर अनाव्रता सौ को अव के राजा मीना कुआंग प्रथम से संरक्षण में सिंहासन पर बिठाया गया था जबकि आराकान के असली राजा मीन मुन मुश्किल से बचकर पड़ोसी राज्य चटगांव में देव राज्य में पहुंच गए थे और वहां से गौड़ तक जहां सरदार गणेश एक बड़े षड्यंत्र को अंजाम देने में लगे हुए थे और एक के बाद एक सुल्तानों को मौत के घाट उतार रहे थे केवल एक ही लक्ष्य था पूर्वी भारत को विदेशी तुर्कों और इस्लामीकरण से मुक्त कराना लेकिन उन दोनों की जानकारी से दूर पूर्वी समुद्र में ऐसी नौसेना की पीढ़ी रवाना हो रही है जिसे दुनिया ने पहले कभी नहीं देखा था मुसलमान नाविक झोंग ही के नेतृत्व में मिंग राजवंश के नौसैनिक पीढ़ी ने पहले ही उन लोगों को बंदी बना लिया था जिन्होंने इनका आधिपत्य स्वीकार नहीं किया और दक्षिण पूर्व एशिया में इस्लाम का प्रसार किया जैसे जैसे ये नौसैनिक पीढ़ी पश्चिम की ओर मुड़ती है महत्वाकांक्षाएं टकराने वाली है और बंगाल का भविष्य भी इसी पर निर्भर है लगभग 200 वर्ष पूर्व बारह में देवा साम्राज्य के राजा तनुज राय दशरथ देव ने मंगोलों के खिलाफ एक क्रूर युद्ध में अगान साम्राज्य का समर्थन करने के लिए राजा मीन हाथी के साथ सेना में शामिल हो गए बारह हजार मंगोल घोड़सवारों ने दो हजार बंगालियों और मारकयू राजवंश के हाथियों के खिलाफ लड़ाई लड़ी यद्यपि कुबलाई खान ने युद्ध में विजय प्राप्त की जिसके कारण बगान साम्राज्य का पतन हो गया और कुबलाई खान का प्रभाव बंगाल की खाड़ी तक पहुंच गया लेकिन उनके क्षेत्रीय विस्तार को देवराकान गठबंधन ने रोक दिया इससे देव वंश की प्रतिष्ठा काफी हद तक बढ़ गई थी यहां तक कि यह बात दिल्ली में शासन कर रहे सुल्तान क्यासुद्दीन बलबन के कानों तक भी पहुंच गई धनुज राय गौर के विद्रोही राज्यपाल तुगरल तुगन खान के साथ एक क्रूर संघर्ष में फंस गए थे जो दिल्ली की पकड़ से स्वतंत्र होने की योजना बना रहा था और इसलिए अनुज राय मंगू खान के नेतृत्व में एक मंगोल अभियान का समर्थन किया जो बारह में तिब्बत से लखनौती तक तो गया था दिल्ली के सुल्तान ने तुगरल को दंडित करने के लिए शीघ्र ही कदम उठाया और तन्नौज राय के साथ संधि की मांग की गई बलबन ने हिंद के राजा के सामने खड़े होकर उन्हें अपने बराबर समझा सम्मान में नहीं बल्कि आवश्यकता के कारण तब से कई वर्ष बीत गए देव वंश में उतार चढ़ाव आते रहे लेकिन तेरह इक्यानवे तक राजा महेंद्र देव ने राज्य को एक शक्तिशाली साम्राज्य में बदल दिया उनकी ताकतवर नौसेना का बंगाल की खाड़ी में कोई विरोधी नहीं था इलियास शाही साम्राज्य के सुल्तान हर दिशा से कई बार हारने के साथ लड़खड़ा गए और इस समय का लाभ उठाते हुए युवराज धनुष मर्दन देव ने शिखरभूम के युवराज अम्बेरुतर राय के नेतृत्व में सेना के सहायता से इलिया शाही से नाभट्टा पर कब्जा कर लिया नाभट्टा को देव साम्राज्य की दूसरी राजधानी में परिवर्तन कर दिया गया प्रसिद्ध संत पद्मदानव भट्ट शिखरभूम से नाबट्टा में निवास करने आए दूसरी तरफ पांडुआ में शाही सुल्तान गणेश नामक एक सामंत द्वारा रची गई एक बड़ी साजिश का शिकार हो गए एक एक करके गणेश ने सिंहासन पर बैठे प्रत्येक सुल्तान को समाप्त कर दिया इस कार्य में उन्हें मिथिला के राजा शिव का समर्थन प्राप्त था जो पड़ोसी राज्य जौनपुर के विरुद्ध भी युद्ध का नेतृत्व कर रहे थे देश भर में अशांति शुरू हो गई और यही वह क्षण था जब आराकान के राजा मिनसो दो राज्यों के बीच पहले से चल रही मैत्रीपूर्ण संबंधों के कारण देव दरबार में भाग गए और अंततः लखनौती पहुंचे जहाँ गणेश ने स्वयं को कवड़ेश्वर घोषित कर दिया था उन्होंने राज्य को इस्लाम से मुक्त करने के लिए साहसिक कदम उठाए इसलिए नूर कुतुबुल आलम नामक एक उल्लेमा ने जौनपुर के सुल्तान इब्राहिम शाह शार्की को राजा गणेश पर आक्रमण करने और बंगाल में इस्लाम पर पड़ने वाली दुर्भाग्य से उन्हें बचाने के लिए एक पत्र भेजा हुसैन शार्की ने नवगठित हिंदू राज्य को दंडित करने के लिए बंगाल पर चढ़ाई की राजा गणेश को आवश्यक सैन्य उपदेश और रणनीति दी जिससे उन्हें मुंगेर के पास इब्राहिम को हराने और उसे पीछे थकेलने में मदद मिली दक्षिण पूर्व में चटगांव से लेकर उत्तर पश्चिम में दरभंगा तक संपूर्ण भूभाग इस्लामी प्रभाव से मुक्त हो गया और शासन पुनः मूल निवासियों के हाथों में आ गया देवराजा नए मंदिरों के निर्माण में व्यस्त हो गए और धर्म के प्रसार में नई रुचि लेने लगे लेकिन पांडुआ में एक कांड हो रहा था राजा गणेश के बेटे को असमंतारा नामक एक पूर्व सुल्तान की बेटी से प्रेम हो गया और वह उससे हिंदू रीति रिवाजों के अनुसार विवाह करना चाहता था लेकिन कट्टर विरेंद्री ब्राह्मणों ने इसका कड़ा विरोध किया सामाजिक तिरस्कार का सामना करते हुए राजा गणेश ने जल्दबाजी में अपने बेटे का विवाह अपने एक जागीरदार की बेटी जिसका नाम नाबाकिशोरी देवी था से कर दिया इस उम्मीद में कि चीजें ठीक हो जाएंगी लेकिन राजा गणेश का शीघ्र ही निधन हो गया और उनके बेटे ने असमन तारा से विवाह किया और उसके प्रभाव में आकर इस्लाम मजहब अपना लिया और जलालुद्दीन की उपाधि धारण कर ली यह पूरे पूर्वी भारत के लिए एक बड़ा झटका था वंगल मृदंकव धनुष मर्दन देव ने देशव्यापी विरोध प्रदर्शन किया और पांडुआ पर हमला किया और उस पर कब्जा कर लिया गया लेकिन जलालुद्दीन ने पांडुआ से भागकर जौनपुर राज्य में शरण ली इस समय तक चीनी सेना हिंद महासागर में प्रवेश कर चुकी थी उन्होंने उपनिवेश स्थापित करके दक्षिण पूर्व एशिया को अधीन बना लिया था और मल्लक्का साम्राज्य का इस्लामीकरण भी कर दिया था कोट्टी के वीरा आलोकेश्वर सहित तीस सम्राट जो हिंद महासागर क्षेत्र में शासन करते थे उन्हें मिंग राजवंश के नाविक हे ने बंदी बना लिया था बंगाल में चल रही स्थिति और विभिन्न प्रकार के महंगे सामान जैसे मलमल के कपड़े और मसालों ने जोंग ही की रुचि जगी इससे पहले माहुआ और खुहिन खरमशाह 1406 और 1415 में सोनार का बंदरगाह का, का दौरा कर चुके थे जबकि देवा नौसेना बंगाल की तट की रखवाली कर रही थी चीनी नौसेना ने नाकाबंदी कर दी इसका मतलब यह हुआ कि हिंद महासागर क्षेत्र में व्यापार मार्ग बंद हो गए जिससे अर्थव्यवस्था को नुकसान पहुंचा इसके दूरगामी प्रभाव हुए अर्थव्यवस्था के ढहने के कारण सैनिकों ने भुगतान के अभाव में विरोध कर दिया और देवों के लिए एक बड़ा पेड़ा बनाए रखना बहुत कठिन हो गया चीनी नाकाबंदी जलालुद्दीन के लिए लाभदायक साबित हुई जो बदला लेने के लिए प्रतीक्षा कर रहा था उसे सीधे तौर पर शर्कियों का समर्थन प्राप्त था और अप्रत्यक्ष रूप से चीनियों का तीन वर्षों के भीतर ही उन्होंने देवों के विरुद्ध पूर्ण अभियान शुरू किया और शीघ्र ही पांडुआ पर पुणा विजय प्राप्त की झोंग ही ने जलालुद्दीन के दरबार का दौरा किया वह उपहारों के धन से प्रसन्न किया गया जबकि जलालुद्दीन ने मिंग जागीरदारी स्वीकार कर ली और मिंग सम्राट योंगली के सम्मान में सिक्के निकाले चीनियों ने जलालुद्दीन को आगे के अभियानों के लिए हर तरह से सैन्य और कूटनीतिक समर्थन दिया संपूर्ण बंगाल को इस्लामी शासन के अधीन लाने के अभियान शुरू हो गए सबसे पहले देव साम्राज्य के अंतर्गत अष्टगौड़ राज्य के विरुद्ध जिस पर रानी सीता ठाकुरानी का शासन था उन्होंने सेनापति देवान काजी के नेतृत्व में सुल्तान जलालुद्दीन की सेना के खिलाफ कड़ा प्रतिरोध किया लेकिन विश्वासघात के कारण उन्हें भी पराजित होना पड़ा और नाबट्टा की दूसरी राजधानी पर भी कब्जा कर लिया गया फिर 1425 तक विजयपुरा पर भी खान जहान अली ने कब्जा कर लिया और 1426 27 तक चटगांव पर भी कब्जा कर लिया गया जिससे व्यापक विनाश हुआ राजा धनुज मर्दन देव को पहले आराकान राजा मिनसो मुन को शरण देने के लिए त्रिपुरा या परमा के अवर राजा से कोई समर्थन नहीं मिला था राजा मिनसो मुन जो राजा गणेश के समय से पांडुआ में रह रहे थे उनको अराकान को पुनः प्राप्त करने के लिए सुल्तान द्वारा समर्थन दिया गया था क्योंकि मिंग एक और जागीरदार राज्य चाहते थे दो अभियानों में अरकान को पुनः प्राप्त कर लिया गया और उसे सल्तनत का एक आदिनस्थ राज्य बना दिया गया तथा उनके राजा ने इस्लाम स्वीकार कर लिया और राज्य धर्म को बदलकर नया धर्म अपना लिया चौदह तक देव प्रतिरोध ध्वस्त हो गया और तनुजमर्दन देव की मृत्यु के साथ ही देव साम्राज्य पर भी कब्जा कर लिया गया यह एक कमजोर जागीरदार के रूप में जारी रखा गया चीनी लोगों ने सोनार गांव बंदरगाह का उपयोग जारी रखा और अपने जागीरदार राज्य की सहायता की जब झोंग ही ने चौदह इकतीस में पुनः पांडुआ का दौरा किया जलालुद्दीन ने तैमूर शासक शाहरुख और मिस्र के मामलुक शासक अल अशरफ बारसबी के साथ भी संबंध स्थापित किए उनके एहसानों को पूरा किया और उपहारों से भरे जहाज भेजे उन्होंने इब्राहिम शार्की को पत्र भेजकर एहसान वापस किया और उसे बंगाल पर आक्रमण करने के लिए परिणामों की याद दिलाई तथा उसे पीछे हटाने पर मजबूर किया चबरन इस्लामी धर्मांतरण अपने चरम पर पहुंच गया लोगों को केवल एक ही विकल्प दिया गया कुरान या मौत बहुत से हिंदू कामरूप ओडिशा और पिशनुपुर भाग गए इसके कारण पूर्वी कंगा वंश के राजा भानुदेव चतुर्थ को हिंदुओं की सुरक्षा के लिए जलालुद्दीन से भिड़ना पड़ा लेकिन इन सत्रह वर्षों में जनसंख्या की इतनी हद तक बदल गई कि पिछले 200 वर्षों के सल्तनत शासन में हुए परिवर्तन न्यूनतम प्रतीत होने लगे और उसने यह सुनिश्चित किया कि कोई भी बड़ा स्वतंत्र हिंदू राज्य उभर ना सके तथा पश्चिम बंगाल के निर्माण तक कुछ विद्रोहियों को छोड़कर कि भी 50 वर्षों तक शासन ना कर सके एक धर्मांतरण और 200 वर्षों का पूरा प्रतिरोध बेकार गया